अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। मंडे का दिन है और वर्किंग डे है। ऑफिस में बैठे हुए थे, काम कर रहे थे। एकदम कॉल आती है बंदे की कि जी बहुत आला किस्म की मिल्किंग कॉज जो हैं, जिस तरह आपको पसंद है वो आ रही हैं, तो आप आ जाएं। पहले सोचा कि यार स्किप करवाते हैं, अब क्या 2 दिन छुट्टियों के बाद आए हैं तो ऑफिस से निकलना मुश्किल है। पर यह है कि ऐसी जब भी कोई कॉल शॉल आती है तो फिर ना तो काम करने का दिल करता है। तो फिर मैंने सोचा यार चलो निकलते हैं, अल्लाह का नाम लेके देखते हैं, क्या पता कोई अच्छा जानवर मिल जाए तो लेते हैं। तो आज का व्लॉग थोड़ा ये कि स्पेशल होने वाला है कि अगर तो अच्छे हमारे पसंद के जानवर होते हैं तो इंशाल्लाह इस व्लॉग के अंदर आपको दिखाएंगे कि सौदा कैसे करते हैं और क्या क्या चीज़ें होती हैं जो एक जानवर के अंदर देखनी चाहिए लेने के लिए। तो चले चलते हैं, साथ साथ ये कि बातें भी करेंगे। रास्ते से हमने अली भाई को पिक करना है और पहले अली भाई को पिक करेंगे, उसके बाद फिर हम अपने फार्म के मुलाजिम को पिक करेंगे और बाकी बातें जो हैं वो रास्ते में चलती रहेंगी। तो चलें चलते हैं। पहला व्लॉग है जी मेरा, जो मैं खुद एक हाथ से कैमरा पकड़ा हुआ और दूसरे हाथ से मैं ड्राइविंग कर रहा हूँ। तो ये है कि आपने कमेंट सेक्शन में जाके बताना है कि कैसा लगा। ये जी अब अली भाई के ऑफिस पहुँच गए हैं, तो इनको मैंने कॉल करके बाहर बोला, मैंने कहा यार आप बहुत ज़रूरी काम है, देखते हैं आप ये क्या कहते हैं। ये भी थोड़ा बहुत दिमाग तो खाएगा, पर खैर है क्या यार, कसम से इतना वेट कराया यार मौसम में। फार्म पर पहुंच गए जी, बस आबिद भाई का वेट है, वो दूध थोड़ा पैक कर रहे हैं। ठीक है, दूध पैक कर लें आप। चलते हैं जी अंदर, आपको दिखाते हैं। उस दिन लास्ट ब्लॉग में आपको दिखाई थी, तब तक एक बच्चा निकला हुआ था। सारे पर में बैठे हुए थे। 3 अंडे रह गए जी माशाल्लाह। 1 2 3 4 5 6 7 बच्चे निकल आए हैं। ये मेरे ख्याल से वही है जो रात को मेरे हाथ में अंडा टूटा था। अब तेरी टीम कंप्लीट हो गई जी और अब हम जा रहे हैं जानवर देखने। तो सोचा तो ये था कि मतलब हम लोग जाते हुए आपस में बातें करेंगे, पर अभी मैंने बैटरी देखी है तो बैटरी मेरी 2% के ऊपर है। तो ये है कि अब जाते हुए हम फ़ोन चार्ज करेंगे ताकि वहाँ पे जाके मैं आपको सारे जानवर भी दिखा सकूँ और जो हमारी उनसे बातचीत होती है कोशिश करेंगे कि वो सारी की सारी इस ब्लॉग के अंदर आपको दिखा सकें। तो चलते हैं, फिर वहाँ पर चल के फिर इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है। चलें जी स्टार्ट करते हैं। पहुँच गए जी हम डेरे के ऊपर। माशाल्लाह जी ये फीमेल बच्ची है, 2 से 3 दिन की है। ये वो गैया जी, आप भी शो करें। मालिक खुद मौजूद नहीं है अभी, मुलाजिम उनके हैं। थोड़ी बहुत डिटेल्स हमने उनसे ली हैं। तो इतनी ज़्यादा दूध वाली लग नहीं रही, पर यह है कि ये वाली जो दरमियान वाली गाय है 20 लीटर तो ये देगी ईज़िली, और ये 7 वाली भी तकरीबन 18 लीटर कर ही जाएगी। बाकी कुछ कह नहीं सकते, पता करते हैं भी इनसे डिटेल्स। दोनों गायों के नीचे बच्चियाँ और अभी बोले में बंदे को भी इंतज़ार है थोड़ा, क्योंकि वो मिल्किंग कर रहा है। तो आए चलते हैं, आपको ज़रा मिल्किंग करके दिखाते हैं। आ जाओ, चल रही है चल। पिछले तो गए पकड़ो, पिछले देखने में जितना आसान लगता है ये काम उतना आसान है नहीं है। सारे जिस्म की जान जो है ना वो बंदे की निकल जाती है इधर ही। लाला जी चौबीस सर जी वो डब्बी कहीं थे पैसे चली थे नौकर वाली दे 10 देते ना, दे 10 वखरे वखरे। ਉਹ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ੁਕਰ ਹੋ ਨਾ, ਕੱਲ ਆ ਜਾਓ ਹੈ, ਲਾਲਾ भी आ जाएगा। मैं ने मोल शोले लिख थोड़ी बहुत तो गल समझौता आगे फिर बाकी अपना जो भी चीज़ें इनको बेचने है ना, उनके बंदा चुवाई छुवाई करना है। चुवाई ਤੁਸੀਂ करो तो चुवाई सोने भाई ਉਹਨਾਂ ਦੀ नहीं दादा ने कोई गल नहीं समझाई। ਉਹ ਨਹੀਂ ਭਾਈ, ਉਹ ਫੋਟਕੀ ਹੋਈ ਹਲੇ ਤਾਂ ਇਹ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਫੋਟਕੀ 'ਚ ਬੈਠੇ ਆ ਅੰਦਰ। अच्छा ਉਹ ਬਾਹਰੋਂ ਲਾਸ਼ ਆਉਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ फिर ਕਿਹਾ 2-3 ਦਿਹਾੜੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ। ਨਹੀਂ ਆ ਜਾਂਦੇ ਕੱਲ ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜਾ ਕੇ ਨਾ ਆ ਜਾਂਦੇ। गया कितने दादा?
हैं लाला लाला गया? गया मंडी ते गया आरफ वाले हाँ माल भेजदा आपू ग्रां चला गया उत्थों ही ले गए ग्राहक केड़ा ला देता गुजरात अगे सराय आलमगीर पिंड सराय आलमगीर दे नाल है कोई पैसे नहीं पता कुछ भी नहीं वो गोरी का पता है वो आता 3,80,000 की दे 83 देनी है जी गांव भी पुरानी है नो गां दुध वाली बड़ा दुध दे रही है देखो किसी भरा नु संगी नु देनी होए थले बच्चा है हाँ वो गोरा बच्चा गोरा बच्चा है तो कितने भी को प्यार में बता ला मामला क्योंकि कार लाने भाई आ गया मैं आंदा वैसे रास्ते च फोन आया कि यार गां इस रेंज की चाहिए किस रेंज की चाहिए 14-15 किलो वो गां ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦੀ 13-14 ਕਿਲੋ ਦੁੱਧ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਦੇ ਦੀ ਉਹ ਗੋਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ बाकी उर्लियां दे कोई पैसे नहीं पता ਉਰਲੀਆਂ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਨੇ ਭਾਈ ਉਹ 5.5 ਲੱਖ ਦੇ ਨੇ ये ला ले उन्होंने दस्या 5.5 ਜੀ ਹਾਂ तो प्यार में बता ला मामला ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨਾ ਨੇ ਕੋਈ 5-10 ਹਜ਼ਾਰ ਦੀ ਤਾਂ ਲੈਣਾ ये इतने दूसरा जो है ਜੀ ਹਾਂ दंदोपुरी सोच जी कितने टाइम की मारी थी ਇਹ ਚੋਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਖੋਲ ਹੀ बहुत जा बोल आके सुई थी या पीछे सुई है ਕਿਉਂ ਸੁਣੀ ਆਈ ਭਾਈ बच्चा कौन मरिया ਬੱਚਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੀ ਮਰ ਗਿਆ सो जिस दी पक्की हुई थी उतरन वाली है ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਉੱਤਰ ਗਈ ਹੁਣ ਤੇ ਥਾਣੇ ਉਹਨੇ ਚੱਡਾ ਹੀ ਤੋਂ ਇਤਨੀ ਨਹੀਂ ਸਰ ਹੁਣ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਬੜੀ ਹੈ ਇਹ ਕੰਮ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਦੁੱਧ ਜੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਨਾ 30 ਕਿਲੋ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੁੱਤੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੀ ਠੀਕ ਹੈ ਪਰ ਗਾਂ ਦੀ ਹੁਣ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੋਣੀ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਗਾਂ ਦੇਣੇ ਵਾਲੀ ਹੈ ਭਾਈ ਦੁੱਧ ਵਰਨਾ ਛੰਡਾ ਪਾ ਰਹੇ ਬੰਦਾ ਥੋੜਾ ਭਾਈ ਰਹਿ ਰਹੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਦੁੱਧ ਨਹੀਂ ਵਿਕਦਾ ਨਹੀਂ ਦੁੱਧ ਵਿਕਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਅਜੇ ਹਾਲੇ ਕੱਚੀ ਵਾਲੀ ਖਾਵਾਂ ਤੇ ਲੋਹ ਦੀ ਉਹ ਮਹੀਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁਣ ਕਿਹੜੀ ਕੋ ਕੱਚੀ ਵਾਲੀ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਠਹਿਰ ਇਸ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਲਾ ਲਿਓ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰੀਏ ਬਾਬਾ ਪੈਸੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਉਹ ਮੰਗਣ ਵਾਲੇ ਪੈਸੇ ਮੰਗੋ ਅਸੀਂ ਵੇਖਨੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਹੋਲੀ ਤੇ ਨਾ ਜਾਓ ਸਾਡੀ ਸ਼ਕਲ ਵਾਲੇ ਪੈਸੇ ਮੰਗੋ ਕੱਪੜੇ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਆਦਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਆਈ ਤੂੰ ਦੇ ਦੀ ਨਾ ਯਾਰ ਇਹ ਆਈ ਇੱਧਰ ਬੈਠਾ ਫਿਰ ਚਲੋ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਹੈ ਵੀ ਪਿਓਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਿਕਸ ਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਗਲਤ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਪੈਸੇ ਲੈਣਾ ਦੁੱਧ ਵਾਲੇ ਸਰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਚਾਹ ਬੁਲਾਣੇ ਨਿਕਲਨੇ ਆ ਫਿਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੁਬਾਰਾ ਚੱਕਰ ਲਾਣੇ ਆ ਨਹੀਂ ਬੋਬੋ ਤੇ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਕਰੇ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਚਾਹ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੁੱਧ ਸਾਰਾ ਵੇਚ ਛੜੇ ਹੁਣ ਨਹੀਂ, ਦੁੱਧ ਕੀ ਹੈ, ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਖਲਤੇ ਆ ਚਾਹ ਬੁਲਾਣੀ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਬੁਲਾ ਨਾਲ ਦਿੰਦੇ ਲੱਗਿਆ ਨਾ ਤਾਂ ਵਜਾ ਹੁਣ ਫਾਰਗ ਹੋਇਆ ਦੁੱਧ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਦੁੱਧ ਤੇ ਬੜਾ ਪਿਆ ਲੈ ਦੁੱਧ ਕਿਉਂ ਜੀ ਚਾਹ ਪੀਣੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜੇ ਪੀਣੀ ਹੈ ਪੈ ਬਣਾਓ ਜੀ ਚਾਹ ਪੀਨੇ ਆ ਖੈਰ ਹੈ ਖਾਲਿਸ ਦੁੱਧ ਦੀ ਚਾਹ ਕਦੀ ਕਦੀ ਪੀਣ ਨੂੰ ਲੱਭਣੀ ਹੈ ਚਾਹ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਉਹ ਜੀ ਚਾਹ ਬਣਾਓ ਅਸਲ ਮੈਂ ਇਧਰੋਂ ਫਾਰਗ ਹੋਵਾਂ ਤੇ ਯਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ नहीं नहीं खैर है लाला जी शुगर ला रहे हैं दिल तो नहीं लेनी ये दूसरी गाय की बच्ची है चेक करें लाला जी वो बच्ची माड़ी है वो वाली ਉਹ ਲੈ 2-3 ਦਿਹਾੜਿਆਂ ਦੀ ਨਾ ਭਾਈ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦੀ ਇਹ ਚੰਗੀ ਹੈ ਨਾ चला ਇਹ सही बीमार- करती भी आके गला शला सारा चुके हैं कोई नहीं हाँ हाँ चलें जी इंशाल्लाह ये है कि नेक्स्ट व्लॉग में आपसे मुलाकात करते हैं क्योंकि लाला जी हैं कोई नहीं है सही ये छोटे लाले से मुलाकात होगी ये चाय पीते हैं तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपसे मिलते हैं ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफ़िज़